Hello dear students, welcome to the class today. So children, you know, we are carrying on with the second chapter in political science. The different chapters that we have completed, now we are heading towards the completion of this next chapter for your forthcoming examinations. Yes, your unit test is round the corner. Then you have the midterms. Before that, we need to complete this chapter, important chapter. Important chapter, take it as an important chapter, not only from the political science point of view, but from the GK point of view also. GK, yes children, general awareness, general knowledge, constitution, one of the very important topics for all the competitive examinations. You are expected to know each and everything about your constitution. That's why this chapter has been introduced in class 9. You might be reading about constitution in the previous classes also. In the previous classes, you have read about constitution, but that was just an introduction. But here, now we are seeing constitution in a larger aspect. Till now, the constitution that we have done, we have talked about the making of, I'm sorry children. Till now, what we have done is we have talked about the making of constitution in South Africa. Just see, what did we see? What did we understand? We saw the struggle of Nelson Mandela. We saw the struggle of common people there. How much they have struggled. And so many people have laid down their lives. Believe me, children, making constitution and implementing the constitution is not an easy task. It's a big task. If it is done properly, if it is done smoothly, that's an accolade for the country. That's a great thing for the country. So South Africa, where this has happened, same way we are also talking about the making of constitution for India was not an easy task. Making constitution for a big country, got it, like India, was not an easy task. Big Herculean task. इस तरह के task को ना Herculean कहते हैं. एक पहले हम लोग जब बच्चे थे ना, आप लोगों ने पता नहीं सुना है कि नहीं सुना है, देखा है कि नहीं देखा है, there was one comic book आती थी जिसमें हरक्यूलिस, एक comic series also used to come on the television, दूरदर्शन पे आता था, when we were Hercules and the master of the universe. तो this way Hercules was a person who can do any work. लेकिन कोई भी काम वो छोड़ते नहीं थे. He was a person with lot of energy and he can do any task and he can carry on any work. इसलिए उसको हरक्यूलिस कहा जाता था. एंड एनी बिग टास्क दैट ही यूज्ड टू कंप्लीट वाज कॉल्ड एज हरक्यूलियन टास्क. कोई नहीं कर सकता है इतना बड़ा काम, तो कौन कर सकता है. इट कैन बी डन ओनली बाय हरक्यूलिस. गॉट इट? तो इट वाज जस्ट, इट केम टू माय माइंड, आई वांटेड टू शेयर इट विथ यू. एंड अब आपको पता ही है, इंडिया में वॉट एवर इंसिडेंट्स हैड हैपेंड, इंडिया वॉज इमर्जिंग फ्रॉम द स्टेटस ऑफ सब्जेक्ट टू दैट ऑफ सिटीजन. इसको, इस स्टेटमेंट को समझो, दैट इंडिया वॉज चेंजिंग फ्रॉम अ स्टेटस ऑफ सब्जेक्ट टू सिटीजन. सब्जेक्ट, हु आर द सब्जेक्ट? प्लीज अंडरस्टैंड, किंग्स रूल वॉज देयर. राजा जो होती है उसके क्या होते हैं? प्रजा होते हैं. फॉर द किंग देयर आर द सब्जेक्ट्स, राजा प्रजा. एंड फॉर द डेमोक्रेसी, यहां से क्या हो रहा था? प्रजा से लोग क्या बन रहे थे? सिटीजन.
ठीक है, आई एम अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री, मैं इस देश का एक नागरिक. नागरिक वाला कॉन्सेप्ट पहले नहीं था, पहले क्या था, प्रजा वाला कॉन्सेप्ट था. दैट इज प्रजा को सब्जेक्ट कहा जाता है. किंग हैड ऑलवेज रूल्ड ओवर द सब्जेक्ट्स एंड नाउ फ्रॉम सब्जेक्ट्स पीपल वे आर टर्निंग टू सिटीजन. नागरिक हो रहे थे, वोटिंग राइट मिल रहा था, दे कैन टेक द डिसीजंस ऑन देयर ओन, दे कैन डिसाइड देयर फ्यूचर. कौन उनके लिए भला कर सकता है, कौन उनका बुरा सोच सकता है, बुरे लोगों से दूर रहना है. All these things were playing a very important role in making of India and further framing of constitution. Got it? Please try to understand. This is very important. And India had already experienced the partition. Country was born through a partition on the basis of religious differences. Country was born after partition. Partition aapko pata hi hai kyun hua tha, on the basis of religious difference. Of course it was on the basis of religion, dharm ke naam pe hi ek dusre se log bat gaye the. To ye religious difference jo tha, this has led India towards a very bad kind of a society and a traumatic experience. It was a traumatic experience. ये कोई बोलने वाली बात नहीं है. दोनों तरफ के लोगों को शॉक मिला था. Both side people were in the state of shock. At least 10 lakh people were killed on both sides of the border in the partition. 10 lakh लोग, at least 10 lakh people were killed as a result of partition on both sides. Total milake. And you know, when this kind of a mass killing happens, इस तरह का जब इतने लोगों का मर्डर होता है, इतने लोगों को मार दिया जाता है, एक दूसरे को मार रहे हैं, ऐसा नहीं कि बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया या इस तरह की चीजें. पीपल आर आउट ऑफ एंगर, आउट ऑफ इग्नोरेंस, एक दूसरे को मार रहे हैं, अपने भाई बंधुओं का नुकसान कर रहे हैं. When such an incident is happening, जब इस तरह की हरकत होती है तो उसको कहा जाता है होलोकॉस्ट. This kind of a killing is called as holocaust. हर जगह इसको हम नहीं यूज कर सकते हैं. होलोकॉस्ट अभी आपने वी विल बी स्टडिंग हिस्ट्री में, जर्मनी में दिस हैज हैपेंड, वेयर लैक्स ऑफ पीपल वेयर किल्ड, लाखों लोग मारे गए थे. बिलीव मी चिल्ड्रन, लाखों अगर मैं बोल रही हूं, दैट मीन्स देयर वेयर लैक्स ऑफ पीपल हु वेयर किल्ड, एंड 10 लाख पीपल वेयर किल्ड फ्रॉम बोथ द साइड्स. देयर वॉज अनदर प्रॉब्लम, क्या हो गया था, ब्रिटिश तो चले गए थे. British were very, annoyed that they had to leave India. So they have left India in a condition जहां पे कि the rulers of the princely state needed to decide whether they wanted to merge with India or with Pakistan or remain independent. The rulers of the princely states, देखो कितना बड़ा गेम खेल के गए ना, अभी आई विल बी डिस्कसिंग इट. वेयर गिवन द पावर टू डिसाइड दैट दे वांटेड टू बी विथ इंडिया और पाकिस्तान
or independent. See, we do not want to be a part of India. इंडियन डेमोक्रेटिक सिस्टम का हम पार्ट नहीं बनना चाहते हैं. हम अपना कानून खुद बनाएंगे, अपने तरीके से अपना राज चलाएंगे. इंडिया के साथ मर्ज होने का मतलब नहीं है, ठीक है. दे डिड नॉट वॉन्ट टू गेट मर्ज विथ इंडिया. एंड एक ही कंट्री में, अब आप ये सोचो, जैसे देर वॉज हैदराबाद, देर वॉज कश्मीर, there was the rulers of Rajasthan, then there were the rulers of Madhya Pradesh, Sindhias, Holkers, Bhosles, you know, actually ye wo rulers the Mysore, these were the people who were very loyal to the Britishers. Britishers ki inhone bahut seva ki thi, Britishers ki inhone bahut chamchagiri ki thi. To Britishers jaate jaate inko ye tohfa deke jana chahte the. They wanted to give this gift to the Indian rulers कि अपने से डिसाइड कर लो कि आपको अपना राजपाट चलाना है या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बनना है. कश्मीर में प्रॉब्लम ये थी, द कश्मीर रूलर वॉज सेड, बिकॉज कश्मीर वॉज एट द बॉर्डर ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, तो कश्मीर के रूलर को उन्होंने कह दिया आप डिसाइड कर लीजिए आपको पाकिस्तान के साथ रहना है या इंडिया के साथ रहना है. तो देन रूलर हरि सिंह ही साइन द कॉन्ट्रैक्ट विथ इंडिया, जवाहरलाल नेहरू के साथ इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, आई वॉन्ट टू बी अ पार्ट ऑफ इंडिया. कश्मीर हैज बीन फ्रॉम द वेरी बिगनिंग एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया, सो ही साइन द एग्रीमेंट. वहीं से तो लड़ाई शुरू हो गई. पाकिस्तान सेड कि कश्मीर हमको चाहिए था, आपने ले लिया जबरदस्ती, हरि सिंह से साइन करा लिया. द रूलर सेड दैट देर वॉज नो जबरदस्ती एट ऑल, ही हैज डन इट on his own. He wanted to be an integral, he wanted to be a part of the Indian system. So these kind of allegations they were not ready to accept. यहां से लड़ाई शुरू हो गई. ये तो इंडिया पाकिस्तान की कहानी अलग है, ये मैं अभी आपको क्या बता रही हूं. We are talking about constitution. And अब ये princely states, एक ही country में क्या चार तरीके के constitution हो सकते हैं? Can there be four kinds of constitution? Can there be four kinds of rulers? Can there be a visa and passport for going from one place to the other place in the own country? अपने country में एक जगह से दूसरे जगह जाना है तो उसके लिए visa passport की जरूरत पड़े, क्या मजाक है. But then यही ऐसा ही मजाक हुआ था. This kind of a mockery was made. This kind of a fun situation was there. और इसको इंडियन गवर्नमेंट जो है वो they wanted to deal it very strictly. Some strict action was to be taken because princely states, some of the princely states, भाई राजा अपना राज क्यों छोड़ना चाहेंगे? Why will the kings want to leave their kingship and their rule and their power? उनको तो हमेशा अपना पावर बना के रखना है, उनको हमेशा अपना पावर दिखा के रखना है. तो राजाओं को तो बहुत प्रॉब्लम थी. यहां भी ब्रिटिशर्स हैव प्लेड अ वेरी डर्टी गेम. बिलीव मी चिल्ड्रन, इनका जब हम हिस्ट्री व्हेन वी गो इन डिटेल इन द हिस्ट्री देन वी कम टू नो अबाउट द नैस्टी थिंग्स दैट हैव बीन डन बाय द ब्रिटिशर्स इन इंडिया. इंडिया में ब्रिटिशर्स जो करके गए वो ना इट कैन नॉट बी एक्सेप्टेड. बहुत ही गलत जगह पे, बहुत ही गलत तरीके से इंडिया को हमेशा के लिए छोड़ के ये जो गए, दे हैव पुट इंडिया इन टू अ वेरी टफ सिचुएशन. सो मर्जर ऑफ दीज प्रिंसली स्टेट्स वॉज अ डिफिकल्ट टास्क. प्लीज अंडरस्टैंड, the merger of these princely states was a tough task. बहुत कठिन कार्य था, ठीक है. मनमानी ये करना चाह रहे थे, अपने हिसाब से अपनी चीजों को डील करना चाह रहे थे. एंड makers of the constitution, because the future of the country was not very certain,
क्या होगा, कैसे होगा, एंड मेकर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हैज एंग्जाइटीज, बहुत ही घबराए हुए थे. दे वेर वेरी एंशियस अबाउट द प्रेजेंट एंड द फ्यूचर ऑफ द कंट्री. दैट टाइम कंट्री वॉज इन अ वेरी बैड शेप. सो मेकर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वेर फियरफुल about the present and future of the country. आज के दिन में कैसा ये चल रहा है, फ्यूचर में आने वाले दिनों में ये क्या होगा, कैसे होगा, तो दिस वॉज अ बिग क्वेश्चन मार्क इन फ्रंट ऑफ द पीपल हु वेयर टू मेक द कॉन्स्टिट्यूशन. इसमें क्या हुआ, अब कॉन्स्टिट्यूशन के तरफ मूव करते हैं. देयर हैज टू बी अ पाथ टूवर्ड्स मेकिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. द पाथ टू मेक द कॉन्स्टिट्यूशन अ बिग टास्क, अ टफ टास्क, लेकिन बनाना तो था. कॉन्स्टिट्यूशन के बिना कंट्री कैसे रहेगा, हाउ विल द कंट्री सस्टेन विदाउट कॉन्स्टिट्यूशन. सो दिस वॉज अ टफ टास्क, द पाथ टू कॉन्स्टिट्यूशन. द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हैज टू थिंक अबाउट ऑल द एंगल्स. सबके साथ न्याय होना चाहिए, किसी के साथ भी अन्याय नहीं होना चाहिए. सो कीपिंग दीज थिंग्स इन माइंड, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का काम शुरू हुआ. देयर वॉज वन बिग एडवांटेज, लेकिन एक बहुत बड़ा फायदा मिला. देयर वॉज अ बिग एडवांटेज in front of constitution makers. ठीक है, जो लोग कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे उनके पास एक फायदा था. वो क्या था, साउथ अफ्रीका की तरह दे डिड नॉट हैव टू क्रिएट अ कंसेंसस. उनको किसी के साथ बैठ के बातचीत करके सॉल्यूशन नहीं निकालना था. सारे लोग Everybody was selling in the same boat. काले गोरे का भेदभाव नहीं था. Please understand. What is the point put here is that the differences of black and white did not exist. वहां तो सबको बैठ के साथ में, क्योंकि blacks whites को देखते थे सोचते थे इन लोगों ने बड़ा अत्याचार किया हमारे ऊपर, बड़ा सताया है, इनको तो हम खूब बताएंगे, अब कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे. यहां पे ऐसा नहीं था. इंडियंस इंडियंस थे, ब्रिटिशर्स तो चले गए थे. ऐसा तो है नहीं कि ब्रिटिशर्स भी साथ में बैठे हैं. जिनसे शिकायतें थी इंडियंस को वो तो चले गए, अब तो सारे के सारे इंडियंस हैं. सो देयर वॉज दे डिड नॉट हैव टू कम टू अ कंसेंसस अबाउट व्हाट अ डेमोक्रेटिक इंडिया शुड लुक लाइक. दे डिड नॉट हैव टू वर्क फॉर कंसेंसस. कंसेंसस मीन्स सबसे पूछ पाछ के ही सारा काम करना है. एज द गोल फॉर इंडिया वॉज वेरी क्लियर इन एवरीबडीज माइंड. सबके दिमाग में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को लेके जितना भी क्वेश्चंस थे वो बिल्कुल भी क्लियर थे. मच ऑफ दिस कॉन्सेंसस हैड इवॉल्व. सारे लोगों को भाई इंडिया को सुखी देखना है, इंडिया के हैप्पीनेस के लिए एवरीबॉडी हैड गैदर्ड देयर फॉर इंडियाज बेनिफिट, फॉर इंडियाज ब्राइट फ्यूचर एंड फॉर द ब्राइट फ्यूचर ऑफ द कॉमन पीपल. आम आदमी के लिए सारे लोग मिलजुल के ही काम करना चाह रहे थे यहां पे. ये एक फायदा था, दिस वॉज अ बेनिफिट. ओके, सो आवर नेशनल मूवमेंट खाली हमारा स्ट्रगल नहीं था, स्ट्रगल इट वॉज अगेंस्ट अ फॉरेन रूल.
It was also a struggle to rejuvenate our country. Struggle in India was not only against foreign rulers, but for the betterment of the country. Desh ka bhala karna hai. Yahi cheez logo ke dimaag mein aram aram se chal rahi thi ki desh ko aage leke jana hai. Everybody, ab yahan pe वहां पे उनके यहां पे तो काले गोरे का लोग अपनी अपनी राइट्स के बारे में सोच रहे थे ना. ब्लैक वेयर थिंकिंग अबाउट देयर राइट्स, व्हाइट्स वेयर थिंकिंग कि अरे अरे कहीं ऐसा नहीं हो कि सारा पावर ब्लैक्स के पास चला जाए और व्हाइट्स फिर उनके सामने भीख मांगने के लिए खड़े हो जाए. या आई मीन दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस वेयर कमिंग इन द माइंड ऑफ द पीपल देयर. एंड कंट्री को रिज्यूविनेट करना है, एनर्जाइज करना है एंड ट्रांसफॉर्म आवर सोसाइटी एंड पॉलिटिक्स. हमारा पॉलिटिकल सिस्टम वॉज डोमिनेटेड बाय द ब्रिटिशर्स. सो व्हेन दे हैव गॉन आवर पॉलिटिकल सिस्टम नीड्स टू बी रीवर्क्ड. आवर पॉलिटिकल सिस्टम नीड्स टू बी रीवर्क. फिर से काम करना पड़ेगा, फिर से देखना पड़ेगा कि आखिर लोग क्या चाहते हैं, लोगों की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं. किसी के साथ ऐसा तो नहीं है कि कास्ट सिस्टम जो इंडियंस वांटेड टू फिनिश द कास्ट सिस्टम. अभी कास्ट सिस्टम का जो एक मुद्दा चल रहा था, पीपल वांटेड टू गेट आउट ऑफ दैट एंड लेकिन देयर वेयर शार्प कुछ मुद्दों पर देयर वर शार्प डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन विद द फ्रीडम विदाउट विद द फ्रीडम स्ट्रगल. फ्रीडम स्ट्रगल को लेके विद इन द फ्रीडम स्ट्रगल इंडिया को कौन से रास्ते पे चलना चाहिए. इंडिया शुड चूज विच पाथ आफ्टर इंडिपेंडेंस. आजादी मिल गई थी, अब इंडिया का रास्ता क्या होगा ये सोचना था. एंड येट सम बेसिक आइडियाज वेर देयर. कुछ चीजें थी which had come to be accepted by almost everyone. कुछ चीजों में सबका आइडिया एक ही था कि नहीं ऐसा तो होना ही चाहिए. सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में सबसे पहले बात किसने की थी, दिस वी नीड टू अंडरस्टैंड. कॉन्स्टिट्यूशन बना है, इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन की भी तो कोई हिस्ट्री होगी ना. लेट्स अंडरस्टैंड द हिस्ट्री ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, पाथ टू कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है लेकिन उसके पीछे किन किन लोगों ने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है और ये काम कहां से शुरू हुआ. द मेजर क्वेश्चन इज एक्चुअली वेयर डिड द वर्क स्टार्ट, किस जगह से, किसने शुरू किया. एंड इट हैपेंड इन 1928. अभी देखो पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं, लेकिन वी नीड टू डिस्कस द हिस्ट्री ऑल्सो. हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल साइंस में हम कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री समझ रहे हैं. हिस्ट्री को कम मत समझना. यस इट इज ऑलवेज देयर पार्ट एंड पार्सल ऑफ ईच एंड एवरी टॉपिक. कहीं ना कहीं से आ ही जाता है हिस्ट्री. सो 1928 में सबसे पहले मोतीलाल नेहरू एंड 8 अदर कांग्रेस लीडर्स ड्राफ्टेड अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर इंडिया. सबसे पहले उस समय तो ब्रिटिशर्स थे. इन 1928 मोतीलाल नेहरू एंड 8 other leaders. So students, today we came to know about the history of constitution. हर एक चीज के साथ history जुड़ी हुई है. Anything doesn't start spontaneously, बिल्कुल से शुरू नहीं हो जाता है, कुछ ना कुछ कहानी होती है. So आज हमने वही कहानी देखी. Today we try to understand the story of our constitution, जहाँ पे for the first time
Motilal Nehru ji, father of Jawaharlal Nehru ji, and 8 other Congress leaders, they drafted the constitution. Dekho, it is very clearly mentioned here. Kitni badi baat hai. It's a very good thing. Universal adult franchise, freedom and equality for all. Sab ko equality milni chahiye. And constituent assembly bana. पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन से जान पहचान होना बहुत ज़रूरी है इन द कॉलोनियल रूल. सो देर वॉज एन एग्रीमेंट कि हाँ, एक इंस्टीट्यूशनल डिज़ाइन जो है दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. इंस्टीट्यूशनल डिज़ाइन इज़ इम्पॉर्टेंट. ठीक है, वोटिंग राइट्स कुछ ही लोगों को मिलना चाहिए ऐसा नहीं है. ब्रिटिश इंट्रोड्यूस्ड वीक लेजिस्लेचर्स, इलेक्शंस ऐसे लॉ बना रहे थे जो कि बहुत ही लचीले थे, बहुत ही ढीले डाले थे. इट वॉज़ नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग लॉज. सो थिंग्स वेर नॉट वेरी ईजी. लेकिन वी हैव टेकन हेल्प फ्रॉम दी अदर कॉन्स्टिट्यूशंस एज वेल. हाउ वी हैव डन इट, वी विल बी डिस्कसिंग इट इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन चिल्ड्रेन, थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.